There's a few people here that were making some weird faces. क्या जलन हो रही है क्या? जलन नहीं हो रही मैम, सिंपल सी बात है. अगर आपको ये गधी और ये परी वाली बात बोलनी है तो उस दिन रोते नहीं जब एडी गया. That's a कहावत dude. It doesn't have to be personal. और कहावत भी देखो, सोच समझ के बोलो. और एक बारी मैंने बोला था कि एडी कंधे पे उठा के कशिश को क्या फिनाले पे लेके जाएगा, इसने प्रूव किया. अभी उसके बारे में कुछ बोल रही है, अभी वो है नहीं यहाँ पर. मुझे लगता है एडी जो भी था, जैसा भी था, दिल का साफ था. दिल का साफ था? Are you out of your mind? He told you guys he wanted to dump her. That's दिल का साफ? डंप करवाना होता तो मैम पहले भी करवा सकता था. उसको पता नहीं था. He didn't tell her. She had no idea. वो दिल का साफ होता है. Really harsh. क्या बोलता रहता है? अगर नहीं भी था तो रोना नहीं चाहिए था ना. ये अगर अभी आप एक स्टेटमेंट दे रहे हो, क्यों नहीं रोना चाहिए था भाई यार? ये कौन होते हैं डिसाइड करने वाले कौन रोएगा कौन नहीं रोएगा? एक कहावत है, इसको पर्सनल थोड़ी लेना होता है. इट्स अ प्रोवर्ब. And I literally said कि once you like somebody, these things don't matter. एक बार भी मैंने गलत तो नहीं कहा है. ये प्रोवर्ब है भाई. तूने भी बोला ना, keep your friends close, enemy closer. तेरे पे भी सब चढ़े. तूने क्या बोला? It's a proverb, it's a line. Similarly, it's a metaphor, it's a language. मैं उसको कुछ नहीं बोल रही हूँ. ये metaphor है, for f**k's sake, language है ये. कशिश, connection तो था आप दोनों के बीच में ना? Whatever, थोड़ा अलग सा हटके वाला कनेक्शन था, बट कनेक्शन तो था. And I always respected and liked him. मैंने कभी उसको ना उल्टा बोला ना क्रिटिसाइज किया है. कि हर्ष जो अभी कह रहा है, इट्स अ बिट ऑफ एन एक्यूजेशन कि यार आपके टियर्स, आपका जो रिएक्शन था वो शायद जेन्युइन नहीं था. See, मुझे उसकी सील ऑफ अप्रूवल तो चाहिए ही नहीं. ऑफ ऑल पीपल आई एम नॉट हियर टू आस्क हिम कि तुमको क्या लगा, मेरा रिएक्शन क्या था. व्हाट आई फेल्ट आई नो, आई एम श्योर ही नोज व्हाट ही फेल्ट. मुझे थर्ड पार्टी का ओपिनियन चाहिए ही नहीं. हर्ष को तो हार में फाड़ घुसाने की आदत है ही. तुम पढ़े लिखे गवार हो, वो मेरा प्रॉब्लम नहीं है. हर्ष का जो मुंह बंद हुआ, आई वॉज वेरी वेरी हैप्पी.